فاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبينا المؤيد ورسولنا المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب الله العالمين بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهدينا لا سيما ابن أمه وصفيه ونجيه وباب مدينة علمه وكتاب صحيفة فهمه والكاشف عن كربه وباعث والنعم في بيته ولباسه زينة المحراب والمسجد والمنبر ساق السلسبيل والتسنيم والكوثر فاتح بدر وحنين وخيبر إمام المشرقين ساجد القبلتين والد الحسنين الذي لم يعبد صنما طرفة عين إمام المشارق والمغارب مظهر الأجائب والغرائب نقطة دائرة المطالب مطلوب كل طالب وغالب كل غالب مولانا علي ابن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم صلاة كثيرة نامية متوالية ومتكثرة. ولعنة الله على أعدائهم ومخالفهم ومعاندهم والشاكين فيهم أجمعين. اللهم لن سلم قريش وجبتيها وطاغوتيها وفقيها وابنتيها الذين خالف أمرك وانكر وحيك وجحد إنامك وعصي رسولك وقلب دينك وحرف كتابك. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صلوات على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. محترم ناظرين وسامعين وعزیزان محترم، ایک مرد مومن، ایک جمع سال ثواب کی مجلس چہلوم ہے یہ. آغاز بیان میں گزارش ہے کہ جو لوگ بھی اس مجلس میں شریک ہیں وہ ایک دفعہ سورہ الحمد، تین دفعہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم مرزا حیدر جونی ابن مرزا اسلام الدین کی روح کو اظہار فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. قل هو الله احد. ایک صلوات پڑھے محمد وعلی محمد پر. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. عزیزان محترم، پروردگار عالم اپنی بابرکت کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے، اعلان کر رہا ہے کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور. ترجمہ اور مفہوم یہ ہے کہ اس ذات نے حیات اور موت کو اس لیے خلق کیا تاکہ وہ بندوں میں آزمائش کرے، بندوں کا امتحان لے کے ان میں بہترین اور اچھے اعمال والا کون ہے، اور وہی اللہ صاحب عزت بھی ہے اور بخشنے والا بھی ہے. یقیناً زندگی اور موت یہ دو ایسے لفظ ہیں کہ ہر انسان کا ان دونوں لفظوں سے سابقہ پڑتا ہے. ہم اور آپ اس دنیا میں جس دن آتے ہیں وہیں سے ہم سمجھتے ہیں کہ زندگی کا آغاز ہو جاتا ہے، اور جس دن ہمیں شہر خموشہ میں قبر
हम अपने नाकिस अक्ल से ये समझते हैं कि हमारा खात्मा हो गया, हमारी एंडिंग हो गई, अब हम मौत के गहवारे में सो चुके हैं, अब हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है। जबकि इस्लाम, कुरान मजीद, मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने मफहूम मौत जो बयान किया है वो बड़ा मुख्तलिफ है हमारे कंसेप्ट से। हमारे कंसेप्ट का मतलब यह है कि हम जो ज़ाहरी तौर पे अपनी फ़िक्र के अतबार से इन तमाम चीज़ों के मफहूम को, इंसान यकीनन मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की तालीमात के मुताबिक अहले बैत अलैहिस्सलाम की बताई हुई उन तमाम बातों के मुताबिक अगर ज़िंदगी और मौत के दरमियान अपने आप को गुजारे तो मौत के वक्त वो इस तरह इस दुनिया से जाता है कि जिस तरह एक मुसाफिर अपने घर पहुंचता है और इत्मीनान के साथ अपने बिस्तर पे आराम करता है। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात बाबरकत वो ज़ात है कि जो अपने बंदों से बहुत ज़्यादा अल्लाह मोहब्बत करता है। उसकी मोहब्बत की ना कोई मिसाल दी जा सकती है, ना अल्लाह की मोहब्बत का कोई पैमाना हम पेश कर सकते हैं, ना अल्लाह की मोहब्बत को कोई अपने अशार के ज़रिए शायरी में पेश कर सकता है, ना कोई मुकर्रर अपनी तकरीर में उसे डिफ़ाइन कर सकता है, ना कोई फ़िलासफ़र अपने फ़लसफ़े के ज़रिए अल्लाह की जो बंदों के साथ मोहब्बत है उसे बयान कर सकता है। एक वाक़िया मैं आपके दरमियान आगाज़ बयान में पेश करूँ कि अल्लाह तबारक व तआला की अपने बंदों से क्या मोहब्बत है। एक शख्स था कि जो मदीने की तरफ रसूल इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करने के लिए जा रहा था। जैसे ही वो सफ़र का आगाज़ करता है, दरमियाने सफ़र उसे याद आया कि रसूल इस्लाम की खिदमत में कुछ हदिया, कुछ तोहफ़ा मुझे लेकर जाना चाहिए। वो एक दरख्त के करीब गया, क्या देखता है कि एक परिंदा है। इस वाक़े से मैं आपके सामने बयान करना चाहता हूँ कि अल्लाह अपने बंदों को कितना दोस्त रखता है, अल्लाह अपने बंदों से कितनी मोहब्बत करता है। उसके बाद फिर हम ज़िंदगी और मौत के हवाले से अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लें कि हमने अल्लाह के बताए हुए फरामीन पर कितना अमल किया है। वो शख्स रसूल इस्लाम से मुलाकात के लिए घर से निकला। दौरान सफ़र उसे ख्याल आया कि रसूल इस्लाम की खिदमत में कुछ हदिया और तोहफ़ा हमें लेकर जाना चाहिए। एक दरख्त के करीब वो आराम कर रहा था, क्या देखता है कि एक घोंसला है कि जिसमें परिंदे के कई बच्चे आराम कर रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं। उसने उन बच्चों में से एक दो बच्चों को अपने हाथ में लिया कि रसूल इस्लाम की खिदमत में ये खूबसूरत परिंदे के बच्चों को मैं बतौर हदिया पेश करूँगा। आया रसूल इस्लाम की बारगाह में, देखा कि दरबार रिसालत बिल्कुल सजा हुआ है और रसूल इस्लाम के दरमियान बहुत से रसूल इस्लाम के असहाब, बहुत से चाहने वाले बैठे हैं, रसूल इस्लाम गुफ्तगू कर रहे हैं। ये शख्स आता है बाद सलाम, इसने रसूल इस्लाम की खिदमत में उस परिंदे के बच्चे को तोहफ़तन पेश किया। रसूल इस्लाम ने उस बच्चे को अभी लिया ही था और अभी लेकर वो नीचे रख ही रहे थे कि तमाम अहले दरबार ने देखा, रसूल इस्लाम ने देखा कि परिंदे की माँ, वो परिंदा के जिसके बच्चे को ये लेके आया था, वो बिल्कुल दौड़ते हुए इस दरबार में आती है। और आने के बाद उसने जैसे ही अपने बच्चे की तरफ निगाह की, बच्चे को देखा, अपने परों से अपने बच्चे के ऊपर बैठ गई और अपने परों से उस बच्चे को छुपा लिया और साया किया। इस मोहब्बत मादरी को देखकर, इस ममता को देखकर तमाम अहले दरबार हैरत में पड़ गए कि एक परिंदे की ममता में ये ताकत है कि वो अपने बच्चे की खुशबू के सहारे इस दरबार गई। और यहाँ पे आने के बाद न उसने दाएं देखा न बाएं देखा, बल्कि अपने बच्चे के ऊपर साया करते हुए बच्चे को अपने परों से उसने छुपा लिया। जैसे ही अभी अहले दरबार ये हैरत कर रहे थे, ये जुमला कह रहे थे कि अल्लाह अकबर, अल्लाह ने कितनी मोहब्बत एक माँ के दिल में रखी अपने बच्चों की। अभी ये जुमला इन लोगों ने कहा ही था कि रसूल इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुमने अभी ये मोहब्बत देखी है, इससे हज़ार गुना मोहब्बत अल्लाह अपने बंदों से करता है। अल्लाह अकबर, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व आलि मोहम्मद व अज्जिल फरजहुम। रसूल इस्लाम ने इस मोहब्बत को, जिसे तुम देख के हैरत में पड़ गए हो, इससे हज़ार गुना ज़्यादा अल्लाह अपने बंदों से मोहब्बत करता है। लिहाजा कभी अल्लाह नहीं चाहता कि अपने इन बच्चों को, अपने इन बंदों को मैं उस तरफ ले जाऊं कि जहां इन्हें नहीं जाना चाहिए। लिहाजा हमें कोशिश करनी चाहिए कि जिस ज़िंदगी को अल्लाह ने हमें बतौर अमानत दी है, उस ज़िंदगी को हम उस हवाले से गुजारें कि जिस हवाले से अल्लाह ने अपने रहबरों, अपने नुमाइंदों के ज़रिए हमें बयान किया है कि ज़िंदगी का खुलासे ये दुनिया है क्या, ये चंद रोज़ा दुनिया के जिसमें हम और आप अभी ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
दुनिया की मिसाल रसूल इस्लाम ने बड़ी खूबसूरत मिसाल, दुनिया की मिसाल क्या है जो दुनिया में ज़िंदगी गुजारते हैं। रोज़तुल वाइज़िन किताब में रसूल इस्लाम की ये हदीस मिलती है कि जब उन्होंने बड़ा खूबसूरत सा एक हवाला पेश किया और फरमाते हैं कि रसूल खुदा से एक शख्स आता है और आके सवाल करता है कि या रसूल अल्लाह, इस दुनिया में इंसान जिसे अल्लाह ने भेजा है वो ज़िंदगी किस तरह गुजारे, इस दुनिया में इंसान आता है तो ज़िंदगी में किस अंदाज़ में वो ज़िंदगी गुजारे कि जो अल्लाह को पसंद है, जो मोहम्मद वाले मोहम्मद अली मुसलाम को पसंद है, जो आपको पसंद है। रसूल इस्लाम ने फरमाया कि जिस तरह एक मुसाफिर अपने काफ़िले का इंतज़ार करता है एक प्लेटफॉर्म पे, जिस तरह हम और आप कभी जाते हैं सफ़र में और अपनी सवारी का इंतज़ार करते हैं कि सवारी आए और हम अपनी मंजिल तक पहुँच जाएँ, रसूल इस्लाम ने कहा कि अहले दुनिया को ज़िंदगी इसी तरह गुजारनी चाहिए कि जिस वक्त उसकी सवारी आए वो सवारी मौत की सवारी है, ताकि फिर उसे उसे मंजिल मकसूद तक लेकर पहुंच जाए। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद व अज्जिल फरजहु। फिर रसूल इस्लाम से उसने सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, आप मुझे ये बताएं कि दुनिया और आखरत में फासला कितना है, कितना डिस्टेंस है दुनिया और आखरत के दरमियान। अल्लाहु अकबर, रसूल इस्लाम की रिसालत पे हमारी जानें कुर्बान हो जाएं ज़ाते पैगंबर अकरम पर। आपने फरमाया कि पलक झपकने भर का फासला है। तुम ये समझते हो कि ये दुनिया के जिसमें तुम बहुत ज़्यादा मसरूफ हो गए हो इस दुनिया को कमाने के लिए, ये दुनिया ज़्यादा दिन की नहीं है बल्कि एक पलक का फासला है दुनिया और आखरत के दरमियान। मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने भी इसी हवाले से दुनिया की जो निशानदही की है, दुनिया की जो मिसाल पेश की है, आपने फरमाया कि अहले दुनिया काफिला की मानिंद है जिन्हें ले जाया जा रहा है और वो सो रहे हैं। जैसे हम और आप कभी ट्रेन और प्लेन में सफ़र करते हैं तो जिस तरह हमारा सफ़र शुरू होता है हम आराम करते हुए सोते रहते हैं, मौलाए कायनात ने इसी से तशबीह दी है कि अहले दुनिया काफ़िले के मानिंद हैं कि उन्हें ले जाया जा रहा है और वो सो रहे हैं। अक्लमंद मुसाफिर बिल्कुल मुतनब्बे रहे, जो अपने आप को जिसको कहा जाए कि बिल्कुल अटेंशन के साथ अपना सफ़र करे ताकि फिर उसके सफ़र में कोई हादसा पेश ना आए। ये तमाम अहादीस हमारी ज़िंदगी के लिए मशल राह हैं, हमारी ज़िंदगी के लिए एक रहनुमा उसूल हैं कि जिन्हें हमें पढ़ना चाहिए। जनाब लुक्मान हकीम, जिनका नाम हम और आपने बहुत सुना है, आपने अपने फ़र्जंद को कहा कि ए लाल, ए मेरे फ़र्जंद, दुनिया एक समंदर है, तवज्जो फरमाइएगा। जनाब लुक्मान हकीम अपने फ़र्जंद से बयान करते हैं कि ए मेरे लाल, ए मेरे समंदर है जिसमें बहुत सी नस्लें तबाह हो चुकी हैं। एक समंदर है दुनिया के जिसमें बहुत सी नस्लें तबाह हो चुकी हैं, लिहाजा इसमें तुम्हारी कश्ती जो है वो कश्ती तक्वा इलाही होना चाहिए, यानी अल्लाह का तक्वा जो है ये तुम्हारी कश्ती होनी चाहिए कि जो तुम्हें डूबने से बचाए, और वो पुल, वो ब्रिज जो है कि जिससे तुम्हारी कश्ती गुजरने वाली है, वो खुदा पर ईमान होना चाहिए, यानी अल्लाह पर तुम्हारा ईमान इतना मुहकम हो जाए कि लाख तूफान आए, लाख मुसीबतें, लाख बीमारियां आए, लाख इंसान मुसीबतों से घिरा हुआ हो, लेकिन अगर अल्लाह पर ईमान कामिल और मजबूत होता है तो फिर उसे कोई भी घबराहट नहीं होती, कोई भी परेशानी नहीं होती। फिर वो तीरों के साए में भी सजदा करता है अल्लाह का और कहता है कि तमाम मुसीबतें मेरे लिए इसलिए आसान हैं कि तू देख रहा है। तो ये तमाम चीज़ें हमारी ज़िंदगी में होनी चाहिए। और फिर जनाब लुक्मान हकीम कहते हैं कि बादबान जो है वो तवक्कुल होना चाहिए, यानी अल्लाह पर तुम्हें इतना भरोसा, इतना एतमाद, जो हज़ार माओं से ज़्यादा मोहब्बत अपने बंदों से करता है, वो अल्लाह कभी भी अपने बंदों को कश्तीय ज़िंदगी में मझधार में फंसने नहीं देगा, कभी भी दुनिया के समंदर में डूबने नहीं देगा। उसके बाद जनाब लुक्मान हकीम कहते हैं, ऐ मेरे फर्जंद, जब तुम्हारा ईमान अल्लाह पर हो, जब तुम्हारी कश्ती तक्वा इलाही हो, जब तुम्हारा बादबान तवक्कुल हो, तो फिर इतना यकीन रखो कि फिर तुम निजात पा जाओगे, फिर तुम्हें कोई गुमराह नहीं होने देगा। उसके बाद फिर इस दुनिया की मिसाल के जिसमें हम और आप बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहते हैं, हमें मसरूफ़ भी रहना चाहिए, वो शख्स बेवकूफ़ है कि जो दिन भर आराम करता रहता है के साथ उसके पास कोई काम नहीं है। आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने ऐसे लोगों की मजम्मत की है कि जिसके पास कोई काम नहीं होता, लेकिन इस दुनिया को हमें उस अंदाज में गुजारना चाहिए कि जिस अंदाज में, जैसा कि मैंने अभी हदीस आपके सामने पढ़ी कि काफ़िले के मानिंद है दुनिया, मौलाए कायनात ने कहा कि काफ़िले के मानिंद है कि जिसे ले जाया जा रहा है और वो सो रहा है, लेकिन अक्लमंद इंसान ये है कि जो सफ़र में कभी सोता नहीं है। फिर रसूल इस्लाम ने कहा कि तुम जो हमारे चाहने वालों हो वाले हो, तुम इस दुनिया के लिए पैदा नहीं किए गए हो, तुम आखरत के लिए पैदा किए गए हो, और दुनिया तुम्हारे लिए है,
यानी दुनिया से तुम उतनी ही चीज़ें लो ताकि तुम आखरत में उन चीज़ों के ज़रिए आखरत की नेमतों को ख़रीद सको, आखरत की नेमतों को, वो नेमतें कि जो हमेशा हमेशा बाकी रहेंगी। ये दुनिया पायदार नहीं है, ये दुनिया मुख्तसर से वक्फे के लिए है। जैसा कि मैंने आपके सामने हदीस की तलावत की, हदीस का फ़िक्रा, हदीस का मफहूम बयान किया कि रसूल इस्लाम ने कहा कि दुनिया और आखरत के दरमियान एक पलक झपकने का फासला है, लिहाजा हमें कोशिश करनी चाहिए कि दुनिया को उसी अंदाज में गुजारें जैसे हमारे इमामों ने हमें बताया है। फिर मौला ने बयान किया, ये दो के दरमियान हम और आप जिंदगी गुजार रहे हैं। एक शख्स कहता है कि मौला हम कैसे दुनिया में जिंदगी गुजारे, हमें कैसे पता चले कि हमारी दुनिया भी कामयाब है, हमारी आखरत भी कामयाब है। एक मरहूम के साले सवाब की मजलिस है, यकीनन उनके घर वालों के लिए ये मुश्किल का वक्त है, जमा साल का इंतकाल अहले खाना के लिए मुश्किल तरीन मरहला होता है ये। मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह उन सबको सब्र जमील अता फरमाए और मरहूम को जवार मौलाए कायनात में जगह इनायत फरमाए। लिहाजा उनके इस आले सवाब के लिए चंद बातें अहले बैत अलैहिस्सलाम की तालीमात के मुताबिक, ताकि हम तक और आप तक ये दुनिया का मफहूम वाज़े हो सके कि जिसे हम और आप बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं। मौलाए कायनात ने कहा कि जिसे दीन मिल गया, जिसके पास दीन आ गया, उसे दुनिया भी मिल गई, उसे आखरत भी मिल गई। ये बड़ा ही खूबसूरत सा पैमाना मौलाए मुत्तकियान ने बयान किया। अगर तुम देखना चाहते हो कि तुम्हारी दुनिया भी कामयाब है, तुम्हारी आखरत भी कामयाब है, तो देखो तुम्हारे पास दीन है कि नहीं। अगर दीन है तो समझो तुम्हारे पास दुनिया भी है, बस आखरत भी है। दुनियावी एतबार से भी तुम कामयाब हो और आखरत के एतबार से भी कामयाब हो। फिर मौला से पूछा गया, या अली बेहतरीन आदमी कौन है, कौन सा शख्स है कि जिसे बेहतरीन कहा जाए। बेहतर नहीं कहा गया बल्कि बेहतरीन कहा गया। मौलाए कायनात लिसानुल्लाह हैं, उनकी ज़बान मुबारक पर जो कलमात आ जाए यकीनन कुरान मजीद की आयतें ऐसे जुमलों का तवाफ करती हैं। मौलाए कायनात से ये नहीं पूछता है आने वाला कि मौला बेहतर आदमी कौन है, पूछता है मौला बेहतरीन आदमी कौन है। मौला ने कहा कि तुम में बेहतरीन आदमी वो है जो अपनी दुनिया के लिए तर्क न करे। यानी ऐसा नहीं है कि नमाज का वक्त आया, कोई इम्पोर्टेंट प्रोग्राम मेरा चल रहा है तो नमाज अभी कज़ा तो नहीं होगी, अभी 2 घंटे 4 घंटे हैं तो मैं प्रोग्राम देख लेता हूँ, टीवी पे मैच देख लेता हूँ, कोई भी अपना फेवरेट प्रोग्राम चल रहा है वो मैं देख लेता हूँ, बाद में मैं नमाज़ पढ़ लूँगा। मौलाए कायनात ने कहा नहीं, बेहतरीन आदमी ये नहीं हो सकता। बेहतरीन आदमी वो होगा कि जो अल्लाह की इबादत के लिए, अल्लाह की बंदगी के लिए अपनी ख्वाहिशात के गले को घोट दे और अल्लाह के सामने अपने आप को झुका दे, इसे कहते हैं बेहतरीन आदमी। फिर मौला ने कहा कि और ऐसा भी नहीं है कि वो शख्स के जो फ़कत अपने आप को दीनदार बना ले और दुनिया से बिल्कुल अपने को ये समझ ले कि हम दुनिया को छोड़ दें और सिर्फ मुसल्ले पे बैठ जाएं और किसी और के ऊपर बोझ हो जाए। इसलिए कि जब तक हम जिंदा रहेंगे हमारी ज़िंदगी ऐसे आसानी से नहीं चलती है, बल्कि हमारे लिए खाने की चीज़ें भी होनी चाहिए, रहने के लिए मकान भी होना चाहिए। मौला ने कहा कि वो शख्स बदबख्त है कि जो अपनी ज़िंदगी को किसी दूसरे के ऊपर बोझ बना दे, बल्कि आपको अपनी ज़िंदगी को अपने लिए, आखरत के लिए एक सरमाया बनाना चाहिए। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजहुम। ये वो फ़िक्रे हैं मौलाए कायनात हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये दुनिया जो मैदान है, ये दुनिया, मौलाए कायनात ने कहा कि तुम्हारे लिए ये दुनिया एक मैदान है कि जहाँ तुम्हें तैयारी करनी है कल के मुकाबले के लिए, कि जो आखरत का दिन है। याद रखो कि वो दिन के जिस दिन जो जीत जाएगा, जो फतह पाएगा, उसके लिए इनाम रखा गया है, उस इनाम का नाम जन्नत है, और जो हार जाएगा, जिसको शिकस्त हो जाएगी, उसका अंजाम जहन्नम है। मौलाए कायनात ने कहा ये दुनिया एक मैदान है, मुकाबले का मैदान है, और इसमें अगर तुम अपने आप को तैयार कर रहे हो, अगर तुम अपने आप को इस दुनिया में आमादा कर रहे हो ताकि उस मुकाबले के नतीजे में, कि जो आखरत के शक्ल में तुम्हारे सामने आने वाला है, वो नतीजा के जिसमें तुम्हारे लिए इनाम भी रखा गया है, तुम्हारे लिए इसका इसकी सज़ा भी रखी गई, अगर कामयाबी के साथ तुमने मुकाबला कर लिया तो अल्लाह अकबर, तुम्हारे लिए सुबहान अल्लाह जन्नत है, और अगर तुम वहाँ नाकाम हो गए तो फिर तुम्हारे लिए जहन्नम है। और जैसा कि मैंने इब्तदाए मजलिस में बयान किया कि अल्लाह अपने बंदों से बहुत मोहब्बत करता है, वो कभी नहीं चाहता कि जिसे उसने इस दुनिया में भेजा, जिसे उसने खल किया, उसे जहन्नम में भेजे। ये तो इंसान की बदबख्ती है कि अल्लाह की नेमतों के साथ हम ज़िंदगी गुजारते। ये सांस का लेना, ये हमारा और आपका इस वक्त ज़िक्र हुसैन सुनना, ये ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद करना, ये भी एक नेमत है, ये भी अल्लाह की तरफ से एक तोहफा है, कि जिसे हम और आप अपनी ज़िंदगी में नहीं समझते कि ये तमाम चीज़ें चूँकि हमें बड़ी आसानी से मिल जा रही हैं। हम और आप
बहुत सी नेमतों को नेमत समझते ही नहीं हैं। सबसे बड़ी नेमत तो हमारे लिए हमारा सांस का लेना है। जिस वक्त हम और आप अभी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, अल्लाह की तमाम नेमतों से इस्तेफादा कर रहे हैं, फिर भी उसके सामने हम सही से इबादत नहीं कर रहे हैं जो इबादत का हक है। अल्लाह अकबर। हमें गौर व फिक्र से काम लेना चाहिए कि हम किस तरह इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारें। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, दुनिया के जिसे तुम दुनिया समझ रहे हो, ये दुनिया कुछ और शय नहीं, ये दुनिया आखरत का एक बाजार है, एक मार्केट है, एक सुपर मार्केट है, एक मॉल है। ये दुनिया के जिसे हम दुनिया कहते हैं, ये चार हरूफ पर मबनी, दाल नून ये अलिफ, ये एक मार्केट है, एक मॉल है, एक बाजार है। और इंसान का जो नफ्स है वो बिजनेसमैन है, वो ताजिर है, वो तिजारत करने वाला एक व्यापार है। मौला बयान करते हैं, और ये शब और रोज, दिन रात, ये हर लम्हा, ये हर सेकेंड, उस मार्केट, उस मॉल, उस सुपर मार्केट, उस बिग बाजार के लिए सरमाया और पूंजी है। और इस मार्केट, इस बाजार में जो चीज नफा है, प्रॉफिट है, उसका नाम जन्नत है, और जिसे लॉस कहा जाता है उसका नाम जहन्नम है। लिहाजा हम इस मार्केट में जो हमारी ख्वाहिशात हैं, हमारी नफसानी ख्वाहिशें हैं, हम इससे किस चीज की तजारत करें? हम और आप जब आज छोटी सी छोटी चीज़ें मार्केट में लेने जाते हैं जिसे बहुत हकीर हम समझते हैं, तो उस हकीर शय को भी लेते हैं तो हम बहुत ऊपर नीचे देखते हैं कि कहीं कुछ ख़राब तो नहीं है। छोटी सी छोटी सब्जियां लेने गए, आलू प्याज खरीदने गए, तो 10 मरतबा हम देखते हैं जो 20 और 30 रुपए किलो हमें मिल जाता है आसानी से, तो उसे भी ऊपर नीचे देखते हैं कि कहीं ये ख़राब तो नहीं है, कहीं ये बहुत दिन का तो नहीं हो गया है। लिहाजा हम अच्छी चीज़ों को खरीदते हैं। मौलाए कायनात के फर्जंद ने बयान किया कि दुनिया बाजार है, हमारी नफ्सानी ख्वाहिशात जो है ये ताजी। तो जिस तरह हम एक आलू प्याज खरीदने के लिए जब जाते हैं तो हम ये कोशिश करते हैं कि कोई ख़राब हमें शय नहीं मिल जाए, कोई ख़राब चीज़ नहीं मिल जाए। तो इस नफसानी ख्वाहिशात को हम सिरात मुस्तकीम पर लेकर चलें, हम करबला वालों के रास्ते पर लेकर चलें, हम अहले बैत अलैहिस्सलाम की बताई हुई सीरत के रास्ते पर लेकर चलें, और उन चीज़ों को ख़रीदें कि जो आखरत के बाज़ार में एक नफ़ा की कीमत पर बिकने वाली है, एक प्रॉफिट के साथ बिकने वाली है। जिस तरह हम और आप इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारते हैं और कोशिश कर, ऐसा नहीं है कि दुनिया बहुत हकीर शय है, बहुत मजम्मत के लायक शय है। एक शख्स था कि जो रसूल इस्लाम की खिदमत में आया और दुनिया को बुरा भला कह रहा है कि यह दुनिया बहुत बुरी है, इस पे अल्लाह की लानत हो, यह इंसान को गुमराह कर देती है, यह आखरत से बेगाना कर देती है। रसूल इस्लाम ने जैसे ही सुना, रसूल इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि दुनिया को हरगिज़ हरगिज़ बुरा ना कहो, दुनिया तो मोमिनीन के लिए बेहतरीन सवारी है। तवज्जो फरमाइएगा, दुनिया को हरगिज हरगिज बुरा ना कहो, दुनिया मोमिनीन के लिए बेहतरीन सवारी है। वो सवारी कैसी है? वो सवारी ऐसी है कि उसी के ऊपर मोमिनीन इसी दुनिया के ऊपर, इसी सवारी के ऊपर सवार होकर नेकी तक पहुंचता है और अपनी मंजिल तक पहुंचता है, इसी की मदद से बुराइयों से बचता है। फिक्रा कहा कि जब बंदा ये कहता है कि दुनिया पर अल्लाह की लानत हो, दुनिया पर अल्लाह लानत करे, तो दुनिया पलट कर कहती है कि तुम में जो अल्लाह का नाफरमान बंदा है उस पर अल्लाह लानत करे। अल्लाह सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाह अकबर, क्या खूबसूरत हदीस ये है कि हम दुनिया को बुरा भला ना कहें, बल्कि रसूल इस्लाम ने कहा कि दुनिया एक मोमिन के लिए बेहतरीन सवारी है कि जिस पे सवार होकर वो मंजिल तक पहुंचता है और आखरत तक पहुंचता है, नेकियां कमाता है, बुराइयों से बचता है। आप उन मिसालों को देखें, उन शख्सियतों को देखें, उन ज़वात मुक़दसात को देखें कि जिन्होंने इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारी, लेकिन दुनिया में ज़िंदगी तो गुजारते रहे लेकिन आखरत की तिजारत करते रहे, और जब आखरत में पहुँचे तो अल्लाहु अकबर। हमें और आपको इस वक्त कि जिस 2020 का जो ये साल है, ये साल लेकर आया है, जिसे हम और आप ज़ाहरी तौर पे मुसीबत समझ रहे हैं, वहीं ये साल हम सबके लिए एक इम्तिहान की घंटी है, वहीं ये साल हम सबके लिए एक इबरत बन के आया है कि जिस दुनिया को तुम बहुत कुछ समझ रहे थे, जिस दुनिया के लिए तुमने दीन को फरामोश कर दिया था, जिस दुनिया के लिए तुमने मौत को भुला दिया था, वो दुनिया तुम्हारे हमेशा साथ रहने वाली नहीं है। अगर अल्लाह को तुमने भुला दिया तो फिर ये दुनिया तुम्हारे लिए वबाले जान बन जाएगी, लेकिन अगर अल्लाह तुम्हारे साथ है तो फिर तुम लाख मुसीबत में रहो, सुभान रब्बी अल आला व बिहा, सदा तुम्हारी जबान और तुम्हारे कानों के समातों से टकराएगी।
अगर तुम्हारे पास तौहीद है, अगर तुम्हारे पास विलायत मोहम्मद आले मोहम्मद अली मुसलाम है, तो फिर तुम कभी भी गुमराह नहीं हो सकते, फिर तुम कभी भी परेशान नहीं हो सकते। परेशानियों में रह के भी तुम अल्लाह का शुक्रिया अदा करोगे और तुम्हें इस बात का अंदाज़ा होगा कि तुम्हारे साथ अल्लाह है। अगर मुसीबतें हैं तो वो अल्लाह के जो तुम्हें देख रहा है, जिसने तुम्हें भेजा है, कि जिसने वादा किया है कि मैं अपने नेक बंदों के लिए जन्नत जैसी नेमत सजा कर रखता हूँ, तो तुम कभी परेशान नहीं हो। एक बादशाह था, उसने वजीर से कहा कि मुझे ये बताओ, कुछ ऐसा नुस्खा बताओ, कोई एक ऐसा जुमला बताओ, कोई एक ऐसी तहरीर, कोई एक ऐसा चैप्टर बताओ कि जिसे मैं अगर खुशी के वक्त देखूं, जब मेरे पास बहुत सी खुशियां आ जाए, तो उस वक्त अगर मैं देखूं तो मुझे इस बात का अंदाज़ा हो, मेरे जहन में ये बात रहे कि ये दुनिया, ये खुशी हमेशा बाकी रहने वाली नहीं है, तो मुझे एक लेसन मिले और मैं फिर आखिरत की तरफ भी रागिब रहूं। और जब गम आए, गमों में मैं जब घिरा रहूं, तो मैं ऐसा नहीं कि गम से मैं घबरा के परेशान हो के मैं इनसे हाथ धो बैठूं। तो एक ऐसा फकरा, एक ऐसा जुमला, एक ऐसा स्टेटमेंट मुझे बताओ कि मैं खुशी में देखूं तब भी मुझे फ़ायदा पहुंचाए, जब मैं गम के वक्त देखूं तब भी वो मेरे लिए फ़ायदेमंद हो। वज़ीर बड़ा हकीम था, बड़ा पढ़ा लिखा था, बहुत आकिल था। उसने एक जुमला कहा और कहा कि इस स्टेटमेंट को, इस जुमले को हमेशा अपने पास रखना, खुशी के वक्त भी देखना, गम के वक्त भी देखना, तुम कभी गुमराह नहीं हो सकते। उसने कहा बताओ। फौरन इसने कहा कि वो जुमला ये है कि ये वक्त गुजर जाएगा, ये वक्त गुजर जाएगा। आप समाप्त कर रहे हैं इस जुमले को। वजीर ने क्या कहा, जुमले को याद रखना, खुशी में भी तुम्हारे लिए फायदा है और गम के और मुसीबत के वक्त भी फायदा, ये वक्त गुजर जाएगा। उसने जैसे ही कहा कि इसकी तशरीह करो, इस समझाओ मुझे क्या है, कहा कि जब खुशी के वक्त तुम इसे देखोगे कि ये वक्त गुजर जाएगा, तो तुम्हारा जहन तुम्हारी रहनुमाई करेगा कि इस खुशी में अल्लाह को ना भुला दो, ये वक्त जो खुशी का है ये बहुत जल्दी गुजर जाएगा, लिहाजा तुम अल्लाह की तरफ रागिब रहोगे, मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को याद रखना। कभी कभी हम और आप देखते हैं, जब बहुत खुशियाँ आती हैं तो हम अपने आप को भुला देते हैं, हम मोहम्मद वाले मोहम्मद की तालीमात को भुला देते हैं। ईद की खुशियाँ आती हैं, हम समझते हैं कि आज की खुशी के दिन अल्लाह ने गुनाह की इजाज़त दे दी, हम क्या क्या कर जाते हैं। तो उस वज़ीर ने कहा कि जब खुशी के वक्त ये जुमला देखना, ये वक्त गुजर जाएगा, तो फिर तुम्हारी रहनुमाई होगी, और गम के वक्त जब ये जुमला देखना कि ये वक्त गुजर जाएगा, तो तुम फिर खुश हो जाओगे कि ये मुसीबत का वक्त, ये गम का वक्त थोड़ी देर के लिए ये गुजर जाएगा। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद व अज्जिल फरज। तो अज़ीज़ाने गिरामी, हमें और आपको दुनिया में उसी एतबार से ज़िंदगी गुजारनी चाहिए कि जिस एतबार से मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने हमें हयात को, मौत को खल किया, ताकि वो देखे कि हमें अमल करने वाला नहीं बल्कि बेहतरीन अमल करने वाला कौन है। आमाल में अल्लाह नहीं देखना चाहता है, बल्कि अल्लाह ये देखना चाहता है कि बेहतरीन अमल करने वाला कौन है। अल्लाह की बारगाह में हमें बेहतरीन आमाल पहुंचाने हैं, हमें बेहतरीन खिदमत अपनी पेश करनी है, ताकि वो अल्लाह के जो हमेशा हमेशा बाकी रहेगा, वो हमारी नेकियों को भी हमेशा बाकी रखने वाला है, वो हमारी तमाम उन हसनात को बाकी रखेगा कि जो हम अपनी ज़िंदगी में कर जाते हैं। ये जमा साल भाई के, जिनके इसाले सवाब की मजलिस है, वो अभी हैं, लेकिन उनकी अच्छाइयाँ आज भी बाकी हैं, उनकी कुछ नेक बातें जो आपके साथ रहते थे वो आपके साथ उन्होंने शेयर की, उनके वो तमाम नेक आमाल के जो उन्होंने अपनी कम्युनिटी में, अपनी कौम के साथ अंजाम दिए, यकीनन वो तमाम चीज़ें हमें याद आती होंगी और हम उनके लिए दुआएं खैर करते होंगे। लिहाजा कोशिश करें कि हम अपनी ज़िंदगी को मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की तालीमात के मुताबिक गुजारें। मौलाए कायनात के फ़र्जंद हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम, जैसा कि उनकी शहादत की तारीख अभी गुजरी है, मौला से किसी ने कहा कि मौला मुझे कोई ऐसी अच्छी चीज़ बताइए, कोई एक ऐसी तालीम दीजिए कि उस तालीम की वजह से हम भलाई हासिल कर लें, लेकिन मौला इतना वक्त नहीं है कि हम ज़्यादा टाइम दे सकें, एक लंबी चीज़ ना हो। छठे इमाम से आगे क्या कहता है, मौला एक ऐसी चीज़, एक ऐसी तालीम मुझे दीजिए कि जिसकी वजह से हम दुनिया भी हासिल कर लें, दुनिया की भलाई, दुनिया की नेकी भी हासिल कर लें और आखरत की भी नेकी हासिल कर लें। छठे इमाम ने फरमाया कि झूठ मत बोलो। अल्लाह अकबर, क्या कहा कि एक ऐसी तालीम दीजिए कि जिससे हम दुनिया की भी भलाई हासिल करें और आखरत की भी भलाई हासिल करें। छठे इमाम ने कहा झूठ मत बोलो। इसकी तशरीह रसूल इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के एक वाक़े से मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। एक शख्स है जो रसूल खिदमत में हाजिर होता, अर्ज करता है, ए अल्लाह के रसूल मुझे अखलाक की तालीम दीजिए, मुझे एक ऐसी बात बताइए कि जिसके ज़रिए मुझे दुनिया और आखरत दोनों की भलाई हासिल हो जाए। आपने फरमाया कि झूठ ना बोलना।
क्या कहने, मोहम्मद से मोहम्मद तक के जुमले को मिलाइए, अव्वलुना मोहम्मद व औसतुना मोहम्मद व आखिरुना मोहम्मद व कुल्लुना मोहम्मद। छठे इमाम ने भी वही फरमाया रसूल सलाम के इस जुमले की तासीर में। और रसूल सलाम ने क्या कहा कि उसने कहा कि ऐसी तालीम दीजिए, अखलाक सिखाई कि जिससे मैं दुनिया और आखरत की नेकी और भलाई हासिल करूँ। रसूल सलाम ने कहा झूठ मत बोलो। जैसे ही रसूल सलाम ने कहा कि अब तुम झूठ नहीं बोलो, उस शख्स का बयान है कि मेरी हालत ऐसी हो गई कि मैं बयान नहीं कर सकता हूँ। मैंने इस हालत को सिर्फ इस डर से कि अगर मैं कोई गलत काम करूं और किसी ने पूछ लिया तो मैं सच बोलूंगा, इसलिए कि मैंने रसूल से वादा कर लिया कि मैं झूठ नहीं बोलूंगा। अगर मैंने किसी गलत काम को अंजाम दिया और किसी ने पूछ लिया कि तुमने ये फला काम किया था, तो फिर मैं झूठ तो बोल नहीं सकता, मैं सच बोलूंगा। लिहाजा सच बोलूंगा तो मैं रुसवा हो जाऊंगा, बेइज्जत हो जाऊंगा, लोग कहेंगे मैं तुम्हें इतना मोहतरम से निकले। लिहाजा मैंने इस रसूल सलाम के अखलाक को, इस तालीम को सीखा, उस पर अमल किया ताकि मैं इस दुनिया की भी भलाई हासिल कर लूँ, आखरत की भी भलाई हासिल कर लूँ। इंसान नेकी सीखना चाहता है, जब इंसान अल्लाह की तरफ जाना चाहता है तो उसे बहुत मोटी किताबें पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती, उसे बहुत बड़े लेक्चर सुनने की ज़रूरत नहीं होती, उसे बहुत ज़्यादा अपने आप को रियाजत में मुबतला करने की ज़रूरत नहीं होती। एक छोटा सा फ़िक्रा कि झूठ मत बोलो, जब हम इस छोटे से फ़िक्रे को आज अपनी ज़िंदगी में ढाल लें कि आज के बाद हम झूठ नहीं बोलेंगे, यकीन मानिए कि हमसे कोई गलत काम नहीं होगा, हम नेकी के साथ इस पूरी ज़िंदगी गुजारेंगे। एक सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन वाले मोहम्मद व अज्जिल फ़रजहु। खुदा हम सबको नेक तौफीक से मुज़य्यन फरमाए कि हम रसूल इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई सीरत पर अमल करें, उनकी बताई हुई ज़िंदगी पर अमल करें। एक शख्स आता है, मौलाए कायनात बयान करते हैं हज़रत अली नबी तालिब अलैहिस्सलाम के, एक शख्स रसूल इस्लाम की खिदमत में आता है और आने के बाद कहता है कि या रसूलल्लाह, मुझे आप एक ऐसी बात बताइए कि जिसके ज़रिए खुदा भी मुझे दोस्त रखे। बड़ा डिफ़िकल्ट वक्त है, ये बहुत मुश्किल चीज़ है जिसका ये और से सुनिएगा, और जहाँ तक ये पैगाम जाए आप इस पैगाम को पहुँचाइए। वो शख्स आता है और कहता है कि या रसूलल्लाह, मुझे एक ऐसी चीज़ बताइए कि जिस चीज़ पर अमल करने के बाद अल्लाह मुझे दोस्त रखे। जितनी मखलूक अल्लाह की मखलूकात यानी हमारे जो आस पास रहते हैं अल्लाह के तमाम बंदे, वो भी मुझे दोस्त रखें। अल्लाह मेरे माल को ज़्यादा कर दे। फिक्र इसी की है कि मेरा बिज़नेस अच्छा चले, मेरी सैलरी अच्छी हो जाए, मेरे पास बैंक बैलेंस बहुत हो, मेरे पास पैसा बहुत ज़्यादा हो जाए। ये उसी हवाले से सवाल कर रहा है, कुछ एक ऐसी चीज़ सिखाइए कि जिसकी वजह से मेरे मुझे अल्लाह भी दोस्त रखे, अल्लाह भी ज़्यादा हो जाए, मेरा बदन जो है, मेरा जिस्म जो है, ये भी तंदुरुस्त और मजबूत रहे। उसके बाद कहता है कि मेरी उम्र भी ज़्यादा हो जाए, और या रसूल अल्लाह, सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे अल्लाह क़यामत के दिन आपके साथ महशूर फरमाए। ये नजफ़ अशरफ मौलाए कायनात के जवार से आपका खादिम रुमान रिजवी आप सबकी खिदमत में इस हदीस और इस वाक़े के हवाले से एक तोहफ़ा पेश कर रहा है। जहाँ तक हो इस वाक़े को आप पहुँचाइए, इंशाल्लाह सवाब में आप भी शरीक होंगे। आने वाला कहता है कि या रसूलल्लाह, मुझे एक ऐसी तालीम दीजिए, एक ऐसी बात सिखाइए कि जिससे मुझे अल्लाह भी दोस्त रखे, अल्लाह के बंदे भी दोस्त रखें, मेरा माल भी ज़्यादा हो जाए, मेरा जिस्म हो और मेरी उम्र भी ज़्यादा हो जाए, और मैं क़यामत के दिन आपके साथ महशूर हूँ, मैं आपके साथ रहूँ। रसूल इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम चाहते हो कि खुदा तुम्हें दोस्त रखे तो फिर तुम अल्लाह से डरो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुम्हें दोस्त रखे तो फिर तुम अल्लाह से डरो। अगर अल्लाह का डर तुम्हारे दिल में, अल्लाह का खौफ पैदा हो जाएगा, तो फिर तुम अगर दार पे भी चढ़ जाओगे तो अली अली कहने से गुरेज नहीं करोगे, हक बात कहने से पीछे नहीं हटोगे। फिर उस के इस सवाल पर कि अल्लाह के बंदे मुझे दोस्त रखें, बड़ा खूबसूरत सा रसूल इस्लाम ने ये हमें जुमला दिया है, ये हदिया, ये तोहफ़ा पेश किया। रसूल इस्लाम ने कहा अगर तुम चाहते हो कि खुदा के बंदे, मखलूक़ात इलाही तुमको दोस्त रखे, तो तुम अल्लाह के बंदों के ऊपर एहसान करो, उनके साथ नेकी करो। नहीं ये तो अस्सलाम वालेकुम कैसा मिजाज है, पीछे हट गए तो फिर उनकी गइबत करने लगे कि फ़लाँ आदमी इतना बुरा था, उसके अंदर इतनी बुराई थी। अगर तुम चाहते हो मखलूक़ात इलाही तुम्हें दोस्त रखे तो फिर तुम उनके साथ नेकी करो, उनके साथ एहसान करो, और जो कुछ भी दूसरे के पास है तुम उससे बेनियाज हो जाओ। ये नहीं कि उसकी लालच में रहो तुम,
उसके सामने दस्ते सवाल फैला दो, उसके सामने अपने हाथों को फैला दो। जब इस चीज़ को तुम अपनी ज़िंदगी में ढाल लोगे तो मखलूकात इलाही तुम्हारी दोस्त हो जाएगी। फिर रसूल इस्लाम ने उसके सवाल का जवाब कि उसने कहा कि या रसूल अल्लाह कुछ ऐसी बात बताइए कि मेरा माल मेरा पैसा ज़्यादा हो जाए। रसूल इस्लाम ने कहा कि तुम अपने माल में से ज़कात निकालो, ज़कात खुम्स निकालो, जिसे आज हम अपने फिक्र की ज़बान में खुम्स और ज़कात कहते हैं। यहाँ तो मामला ये होता है कि जब खुम्स और ज़कात सदका नेकी खैरात की बात आती है तो हम ये देखते हैं कि हमारे पास अगर 10 रुपया है, अगर हम 1 रुपया अल्लाह के बंदों की खिदमत में पेश करेंगे तो 9 हो जाएगा, 1 कम हो जाएगा। हम ये क्यों नहीं सोचते कि जिसने हमें ये 10 दिया है वो हमसे 1 मांग रहा है, वो हमसे पूरा नहीं मांग रहा है बल्कि हमसे कह रहा है कि कुछ दे दो ताकि तुम्हारे माल को मैं पाक कर दूँ, तुम्हारे माल में मैं इजाफा कर दूँ। हमारा आप क्या है, जब हमसे कोई अल्लाह का बंदा मांगता है, जब कोई साहिल मांगता है, जब कोई फ़कीर हम अपने आप को गौर देखें, हम अपना तज्जिया करें, जब अल्लाह का कोई बंदा हमसे मांगता है हम अपने जेब में हाथ डालते हैं, पर्स में हाथ डालते हैं और निकालते हैं पैसा, उसमें 100 की नोट होती है, 50 की नोट होती है, 20 की नोट होती है, 10 की नोट होती है, 5 रुपये का सिक्का होता है, 2 रुपये का सिक्का होता है, 1 रुपये का सिक्का होता है, उसमें से हम 50 पैसा निकालते हैं और अल्लाह के बंदे को देते हैं, साहिल को देते हैं। लेकिन जब आप अल्लाह से मांगते हैं तो या अल्लाह पूरी दुनिया मुझे दे दे, ये तो फिर हम खुद फैसला करें कि हम किस रास्ते पर हैं। जब अल्लाह मांग रहा है अपने बंदों के लिए तो हमारे पास 1000 है तो हम 50 पैसा निकालते हैं, लेकिन जब हम जबकि वो बेनियाज अल्लाह समद, उसको किसी की ज़रूरत नहीं है, वो चाहे तो कुन कह के पूरी दुनिया को खल करता है, जब वो बेनियाज होकर हमसे मांगता है जिसके कब्ज़े कुदरत में पूरी कायनात है, जब वो हमसे मांगता है पूरी दुनिया का मालिक होने के बाद, तो हम 1000 में से 50 पैसा निकालते हैं। हम फकीर होकर, साइल होकर, भिकारी होकर, उसके अब्द होकर, उसके बंदे होकर जब हम उससे मांगते हैं, पूरी कायनात अल्लाह हमें दे दे, पूरी दुनिया हमें दे दे, हमें खुद फैसला करना। फिर वो चीज़, उसने कहा कि या रसूल अल्लाह मुझे एक ऐसी चीज़ बताइए कि जिससे मेरा बदन सही व सालिम रहे, मेरा बदन तंदुरुस्त रहे, हेल्दी रहे। रसूल इस्लाम ने कहा कि सदका ज़्यादा से ज़्यादा निकालो, सदका निकालोगे तुम्हारा बदन सही व सालिम रहेगा। फिर उसने कहा कि या रसूल अल्लाह मुझे एक ऐसी बात बताइए कि जिससे मेरी उम्र, मेरी एज बढ़ जाए, मैं बहुत तवील उम्र तक ज़िंदगी गुजारूं। रसूल इस्लाम ने कहा कि अपने रिश्तेदारों से सिला रहम इख्तियार करो, ऐसा नहीं कि एक तुम्हारा रिश्तेदार है तुम उससे मुँह फुला के बैठे हो, तुमने अपना रिश्ता तोड़ दिया है। ये वो चीज़ें हैं कि जिससे रिस्क भी कम होता है, हयात भी कम होती है, माल में की बरकत ख़त्म हो जाती है, हमारी ज़िंदगी से बरकत चली जाती है। फिर उसने कहा कि या रसूल अल्लाह आप एक ऐसा इल्म हमें बताइए, एक ऐसी तालीम दीजिए कि जिस आपके साथ मशहूर हों, आपके साथ मेरा क़यामत के दिन आपकी से जमात में मैं आऊँ। रसूल इस्लाम ने कहा कि तो फिर अगर ये चाहते हो तो अल्लाह की बारगाह में तवील सजदे करो, सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दे, सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दे। नाज़रीन और सामईन, लाइव आज़ादारी बांग्लादेश के तमाम सुनने और देखने वालों को रोमान रिजवी एक सवाल कर रहा है कि हम और आप कैसा सजदा करते हैं। हर इमाम का चाहने वाला, हर एक इमाम का आज़ादार ज़िंदगी में कोई एक ऐसा जिक्र इलाही अपनी ज़िंदगी का मुअय्यन कर ले कि कम से कम रोज़ाना 10-15 मिनट अल्लाह की बारगाह में सजदे में जाकर उस फ़िक्रे को करें, चाहे वह अल्लाह अकबर हो, चाहे सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दे हो, चाहे सुबहानल्लाह कहे, चाहे अल्हम्दुलिल्लाह कहे, चाहे शुक्रानल्लाह कहे, कोई एक ऐसी तस्बीह हो कि जो हम अल्लाह के लिए कम से कम हमारे सर में तो नूर नज़र आए, हमारा सर तो हमें फ़ख्र से देखे कि वाकई तुमने आज अल्लाह की सामने अपने सर को सजदे में इतनी देर रखा। तो हमें गौर व फिक्र करना चाहिए कि हमारी ज़िंदगी कैसी होनी चाहिए। इस आले सवाब की मजलिस से लिहाजा मैंने दुनिया और मौत के हवाले से मैंने सोचा कि कुछ आपके दरमियान गुफ्तगू करूं। दुनिया के हवाले से बड़ी बातें मैंने आपके सामने इस मुख्तसर से वक्त में की, मौत के हवाले से मैं सिर्फ एक बात पेश करना चाहता हूँ, बहुत तवज्जो से सुनिएगा। आपने और हमने एक नाम सुना है बड़ा मोहतरम नाम, हज़रत बिलाल का, रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत बिलाल उस सहाबी रसूल इस्लाम का नाम है कि जिससे ये शरफ़ हासिल है कि जो इस्लाम का पहला मुअज़्ज़िन था, जिसकी अज़ान आज भी कायनात को याद है, जिसकी अज़ान से आज भी अज़ान की तकदीर संवरी हुई है, जिसकी अज़ान रहती दुनिया तक बेमिसाल है। जब जनाब बिलाल की मौत का वक्त करीब आया, हम और आप मौत को ये समझते हैं कि मौत है तो अब ज़िंदगी का खात्मा हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं। अली वालों को तो समझना ही नहीं चाहिए, अली वाले
को तो इतना यकीन है कि मौत की पहली रात मौलाए कायनात आते हैं, मौला अमीर और मोमिनीन। तो जब जिस मकाम पे, जिस मकान में हमें हमारा मौला दीदार कराने आ जाए, वो मौत नहीं, हमारी जिंदगी होती है। बहुत पहले मैंने अपनी मौत के हवाले से चार मिसरे कहे थे, मैं वो सुनाए देता हूँ कि बलाए दुनिया से हमको निजात मिलती है, खुदा भी जिस पे फिदा ऐसी ज़ात मिलती है, हमारी कब्र में तशरीफ लाते हैं मौला, हमें तो कब्र में जाकर हयात मिलती है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद व अज्जिल फरजहु। हज़रत बिलाल लहबशी, जिसे बिलाल मोहम्मदी कहा जाता है, हज़रत बिलाल मौज़िन इस्लाम थे, मौज़िन रसूल का लक़ब इन्हें मिला है। ये वो बाअज़मत शख्सियत थे कि जिनके एहतराम में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के फ़िक्रे आपको मिल जाएंगे, इमाम हसन के फ़िक्रे मिल जाएंगे। सईदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाइश की थी कि बिलाल अज़ान कहिए ताकि मैं अज़ान सुनूँ, है चचा बिलाल। इस अंदाज में शहज़ादी मुखातब करती थी। जब हज़रत बिलाल की मौत का वक्त करीब आया, शायद अगर ये मजलिस हमारे इस भाई के घर वाले अगर सुने तो इस फ़िक्रे से, इस वाक़े से उनको तशफ़ी मिले कि उनका फ़र्जंद, उनका भाई, उनका दोस्त कहीं अनजान बस्ती में नहीं गया है, बल्कि हज़रत सलमान की बस्ती में गया है, मौला के चाहने वालों की बस्ती में गया है। हज़रत बिलाल ने जब बिस्तर मर्ग पे अपने आप को पाया, उनकी बीवी, उनकी जौजा वहीं पे थी, हज़रत बिलाल और उनकी जौजा के दरमियान गुफ्तगू होने लगी। हज़रत बिलाल की बीवी जब हज़रत बिलाल को इस वक्त देखती हैं तो बहुत मायूसी के हालत में कहती हैं, हाय ये मुसीबत का वक्त है, हाय अब क्या फ़ायदा। ये सब फ़िक्रे जो हमारी ज़िंदगी के होते हैं वो अदा कर रही थी। हज़रत बिलाल ने कहा, यह हसरत का मकाम नहीं है बल्कि ये खुशी का मकाम है, ये अफसोस का मकाम नहीं है, ये खुशी का मकाम है। तो क्या जानती है कि मौत कितनी अच्छी चीज़ है? अल्लाह अकबर, तुझे पता है कि मौत कितनी अच्छी चीज़ है? उनकी बीवी ने कहा, हाँ मुझे मालूम है, मौत फिराक, जुदाई का दिन है। हज़रत बिलाल ने कहा कि मौत जुदाई का दिन नहीं, विसाल का दिन है, मुलाकात का दिन है। फिर उनकी बीवी ने कहा कि आज रात तू मुसाफिरों के शहर में चला जाएगा। हज़रत बिलाल ने कहा कि जी नहीं, आज की रात मैं अपने अगले घर जाऊँ। हज़रत बिलाल की बीवी ने कहा, हाय हसरत के वाह मुकद्दर हमारा। हज़रत बिलाल ने कहा कि तू कैसे अब मलाल कर रही है, तू कैसे हसरत से कह रही है, बल्कि आज तो मुझे वो खुशी मिलने वाली है कि जिसका एक मोमिन इंतज़ार करता है। फिर उनकी बीवी ने कहा कि आज के बाद मैं तुम्हें कहाँ देखूँगी, आज के बाद मैं आपसे कहाँ मुलाकात करूँगी। हज़रत बिलाल से जैसे ही उसने कहा, उनकी बीवी ने कहा कि आज के बाद मैं कहाँ आपको देखूँगी, फ़ौरन हज़रत बिलाल ने कहा कि आज के बाद मुझे तुम अल्लाह के खासान बंदों में, अल्लाह के बरगजीदा बंदों में देखोगी। ये हैं हम अली के चाहने वाले, अहले बैत के चाहने वाले जो होते हैं। इस बात का यकीन होना चाहिए कि मौत के बाद के जहाँ हमें असल ज़िंदगी मिलेगी, हम उन शख्सियतों के दरमियान होंगे, कोई अली के जवार में होगा, कोई हुसैन की खिदमत में होगा, कोई इमाम हसन की खिदमत में होगा, कोई अली अकबर इस्लाम की खिदमत में होगा, कोई हज़रत कासिम की खिदमत में होगा, कोई पैगंबर इस्लाम की खिदमत में होगा, कनीज़ाने ज़हरा हज़रत फ़ातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में होंगी, कोई बीबी सकीना की खिदमत में, कोई बीबी ज़ैनब की खिदमत में होगा। ये तमाम चीज़ें वो हैं कि जिसे हमें याद रखना चाहिए, हमारी ज़िंदगी का सिलेबस होना चाहिए। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ अपने उन तमाम भाइयों के जो सोशल मीडिया का बेहतरीन इस्तेमाल कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर पाइए तो हमेशा दीन की बात फैलाइए, न ये कि हम अपनी तशहीर बहुत करें, न सिर्फ ये कि हम इनके ऊपर अंगुश नुमाई करें, उनकी खैरियत, उनकी खबर लें, बल्कि हम इस्लाम का पैगाम को आम करें। माशाल्लाह जिन लोगों ने ये पेज बनाया है उनके लिए ये सवाब जारिया है। ये मैं जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद नजीफ अशरफ मौला कायनात के जवाब से कर रहा हूँ। ये साले सवाब की मजलिस हो रही है, मरहूम तक भी इसका सवाब पहुँच रहा है, जो लोग सुन रहे हैं पहुंच रहा है। मैं ये जिक्र कर रहा हूं, मुझे भी ये सवाब मिल रहा है। हम अपनी ज़िंदगी को आखरत के ऊपर फोकियत नहीं दें, हम अपनी आखरत को फोकियत दें दुनिया की ज़िंदगी पर, तब हमारे लिए ज़िंदगी कामयाब है। रसूल इस्लाम मौत के हवाले से बड़ा खूबसूरत सा ये वाक़िया रसूल इस्लाम का, और मैं रब्ते मसाइब दे रहा हूँ चूँकि थोड़ी देर के बाद नजफ़ अशरफ में नमाज मगरबैन का वक्त होगा, लिहाजा मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। एक वाक़िया मौत के हवाले से रसूल इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहु। वो जब मेराज पे गए, शब मेराज, रसूल इस्लाम जब मेराज पे गए और रसूल इस्लाम ने एक मखलूक खुदा को देखा कि वो मखलूक खुदा बस इतनी ज़्यादा
अपने काम में मसरूफ़ थी अल्लाह की ये मखलूक कि रसूल इस्लाम ने जिब्रील से पूछा कि ये कौन है। रसूल इस्लाम ने देखा कि वो मखलूक अल्लाह की एक नूर का लौह है कि जिसके ऊपर वो इतना मसरूफ़ है, इतना बिजी है उसे देखने में कि वो फिर ना दाएं देखता ना बाएं, उसी में बिल्कुल मुनहमिक है, इन्हमाक के साथ वो अपने काम में लगा हुआ है। रसूल इस्लाम ने पूछा कि जिब्रील ये कौन अल्लाह की मखलूक है, मसरूफ रखी है कि ना दाएं ना बाएं, और बिल्कुल गमगीन शख्स की तरह अपने काम में मुबतला है, अपने काम में मसरूफ़ है। रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब इस जुमले को जिब्रील ने सुना तो कहा कि ये मलकुल मौत यानी हज़रते इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। रसूल इस्लाम ने कहा अच्छा ये मलकुल मौत है। मैं हज़रते जिब्रील ने कहा कि हाँ ये मलकुल मौत है। रसूल इस्लाम ने कहा कि मुझे इनके पास ले चलो। रसूल इस्लाम आए, मलकुल मौत सवाल किया, तू ही मलकुल मौत है? उसने कहा कि हाँ मैं ही मलकुल मौत हूँ। रसूल इस्लाम ने कहा कि ये बता कि क्या तू सबकी रूह कब्ज़ करता है? उसने कहा कि या रसूल अल्लाह मैं सबकी रूह कब्ज़ करता हूँ। उसने कहा कि मैं सबकी रूह कब्ज़ करता हूँ, मैं सबके पास हाजिर होता हूँ। उसने कहा कि मैं तमाम दुनिया को जानता हूँ, सबके नाम मेरे पास है, सबके चेहरे से मैं वाकिफ़ हूँ। रसूल इस्लाम से ये बात गुफ्तगू कर रहा था, ये कन्वर्सेशन हो रही थी, उसने जैसे ये सारी बातें बताई, अल्लाह ताला ने तमाम दुनिया को मेरे हाथ में इस तरह दिया है जिस तरह से इंसानों के हाथ में एक दिरहम होता है, एक सिक्का होता है कि जिस तरह वो चाहे घुमा दे, जिधर चाहे पलट दे। लिहाजा मैं इस कायनात को, इस दुनिया को मेरे सामने अल्लाह ने इसी तरह रखा है जिस तरह इंसान के हाथ में एक सिक्का, एक कॉइन, एक दिरहम होता है। उसके बाद मलकुल मौत कहता है कि मैं दुनिया के हर घर में रोज मरतबा जाता हूँ, मैं रोज़ाना 5 मरतबा दुनिया के हर घर में जाता हूँ, और जब किसी घर में किसी की रूह कब्ज़ करता हूँ तो घर वाले रोते हैं, तो मैं उन्हें बड़ी हसरत से कहता हूँ आप रो क्यों रहे हो, मैं तुम्हें भी लेने आऊँगा, यहाँ तक कि पूरी दुनिया के इंसानों को मैं लेकर चला जाऊँगा। यही दुनिया की हकीकत है, यही दुनिया का असल है, यही दुनिया का मफहूम है। अल्लाह हम सबको दुनिया और आखरत की नेकी करने की तौफीक इनायत फरमाए, इस मरहूम के तमाम गुनाह सगीरा और कबीरा को माफ़ फरमाए। मैं चाहता हूँ यहाँ पे आपके सामने मसाहिब के चंद फकरे पढ़ूँ जो माल ताकि इसका सवाब मरहूम तक पहुँच जाए। मौलाए कायनात के जवार में मैं बैठा हूँ, मुझे 18 साल का वली याद आ रहा है। यकीनन हर जवान अपने घर वालों के लिए मोहतरम होता है, हर जवान अपने घर वालों के लिए अजीज होता है, लेकिन वो नौजवान के जो सीरत में, सूरत में, किरदार में, गुफ्तार में पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे था, वो नौजवान कि जिसे ज़ैनब ने 18 साल पाला था, वो नौजवान कि जिसकी वालदाए गिरामी इस अरमान में उसे परवान चढ़ा रही थी कि मैं एक दिन इसे दूल्हा बनता हुआ देखूं, वो नौजवान कि जिसकी शहादत के बाद दुनिया मेरे सामने उजड़ गई, वो नौजवान कि जो यकीनन पूरी दुनिया के लिए मशाले रहा था, वो नौजवान कि जिसका नाम अली अकबर था। अल्लाह अकबर। खुदावंद करीम हज़रत अली अलैहिस्सलाम के सदक़े में मरहूम की तमाम मुसीबतों को, जो महशर और बरसक की मुसीबतें हैं, उसे आसान फरमाए, और मरहूम मिर्ज़ा हैदर जौनी की रूह को जवार मासूम में जगह इनायत फरमाए, उनके पसमंदगान को सब्र जमील इनायत फरमाए, उनको हज़रत अली अकबर का मेहमान करार दे, उनका खादिम करार दे। अल्लाह हज़रत अली अकबर ने जब देखा कि मेरे बाबा पर मुसीबत का वक्त आ गया है, जब हज़रत अली अकबर ने देखा कि मेरा छोटा छोटा भाई शहीद हो गया, जब हज़रत अली अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उन मोहम्मद भी इस दुनिया से चले गए, जब हज़रत अली अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि चारों तरफ लाशें बिखरे हुए हैं, तमाम मंजर को अली अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आँखों से देखा, बाबा के पास आते और आके कहते हैं बाबा मुझे भी मरने की इजाज़त दे दो। अल्लाह अकबर। इमाम हुसैन ने कहा कि बाबा के पास तुम मरने की इजाज़त तलब कर रहे हो, अगर तुम्हें शहादत चाहिए तो उसके पास जाओ जिसने तुम्हें 18 साल पाला है, उसके पास जाओ कि जिसने तुम्हें बड़ी मोहब्बतों से पाला है, उसके पास जाओ जिसने तुम्हें बड़े नाज़ों से पाला है। अली अकबर खैमे में आते हैं, खैमे में आने के बाद हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के पास बैठ जाते हैं ज़मीन पर, और एक गरीब की तरह बैठ के सवाली की तरह सवाल करते हैं, और एक सवाल पूछते हैं, फूफी अम्मा मैं एक सवाल करना चाहता हूँ, ये बताएं कि आप ज़्यादा मोहतरम हैं या दादी फातिमा जहरा ज़्यादा मोहतरम?
जनाब ज़ैनब ने सवाल का रुख देखा, कहा कि बेटा ये कैसा सवाल कर रहे हो, मेरी वालदे गिरामी, मेरी मादर गिरामी सिद्दीक़ए ताहरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह का मकाम कहाँ है। फ़ौरन हज़रत अकबर अलैहिस्सलाम ने कहा कि फूफी अम्मा ये बताएं कि उनके फ़र्जंद ज़्यादा मोहतरम हैं आपकी निगाह में या मैं ज़्यादा मोहतरम। जनाब ज़ैनब मनशाए अली अकबर को समझ गई, फ़ौरन कहा कि बेटा अकबर क्यों नहीं कहते कि मरने की इजाज़त लेने सलाम को। आंसुओं के काफ़िले के साथ हज़रत ज़ैनब ने रवाना किया। हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम घोड़े पे सवार हुए और मक्तल की तरफ का रुख किया। मक्तल की तारीख बताती है कि इमाम हुसैन ने अपने हाथों से सवार किया। अल्लाह किसी बाप को ये मंज़र न दिखाए, किसी बाप को ये वक्त न दिखाए कि जो मुसीबत जो वक्त इमाम हुसैन ने देखा अली अकबर को घोड़े पे सवार। हुसैन का ये नौजवान मक्तल की तरफ जा रहा था, अभी थोड़े दूर गया था कि क्या महसूस करता है ये इमाम हुसैन का फ़र्जंद कि कोई पीछे पीछे चला आ रहा है। अब जो अली अकबर अलैहिस्सलाम ने पीछे मुड़ के देखा, क्या देखा कि ज़हीफ़ बाप कमर पे हाथ रखे मक्तल की तरफ पीछे पीछे मेरे चले आ रहे हैं। अली अकबर अलैहिस्सलाम ने अपने आप को घोड़े से नीचे लाने के बाद इमाम हुसैन की खिदमत में आते आने के बाद कहते हैं, बाबा जान आपने मुझे रुख्सत कर दिया था, फिर आप पीछे क्यों चले आ रहे हैं? काश के तुम साहिब औलाद होते तो तुम्हें पता चलता कि औलाद की मोहब्बत एक बाप के दिल में किस कैफियत से लबरेज होती है। अकबर मुझे पता है अब आज के बाद तुम्हें मैं देख नहीं पाऊंगा, ये आखिरी सफ़र है तुम्हारा। अल्लाह अकबर। अली अकबर को रवाना किया। वो वक्त आया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुसीबत का इंतकाम हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम ने लेना शुरू किया। एक एक ज़ालिम को फिनार करना चाह रहे थे, एक एक ज़ालिम को फिनार भी किया। वो वक्त भी आया कि एक मलऊन ने कमीन गाह से अली अकबर अलैहिस्सलाम के कलेजे की अनी से वार किया। अली अकबर घोड़े पे संभल न सके, ज़मीने करबला पर तशरीफ़ लाते हैं। मक्तल की तारीख बयान करती है कि अली अकबर जैसे ही ज़मीने करबला पर आ ही रहे थे, अभी तशरीफ़ ला रहे थे कि ज़मीने करबला में एक तूफ़ान बरपा हुआ, एक जलजले सी कैफियत पैदा हुई। यहाँ पे अली अकबर ने घोड़े से जब ज़मीन पे आए तो अपने बाबा को मदद के लिए नहीं पुकारा, इसलिए कि अली अकबर जानते थे कि अब मेरा बाबा तन्हा रह गया है, अब किसके साथ मेरा बाबा आएगा। तारीख मक्तल का बयान है। अली अकबर ने बाबा को मदद के लिए पुकारा नहीं, हाँ इतना ज़रूर कहा, ए बाबा आप पर आपके अकबर का सलाम हो, आप पे आपके बेटे का सलाम हो। अली अकबर की इस आवाज़ को सुनना था। तारीख मुसीबत बयान करती है कि इमाम हुसैन ने जैसे ही अली अकबर की आवाज़ को सुना, करबला की मक्तल की तरफ इमाम हुसैन बढ़ते चले जा रहे थे। कभी ज़मीने करबला पर गिर रहे थे, कभी उठ रहे थे, यहाँ तक कि इमाम हुसैन अली अकबर अलैहिस्सलाम के सिरहाने पहुंचते हैं। क्या देखते हैं? अली अकबर खून में नहाए हुए हैं। वाह अकबर, तुमने मेरी मोहब्बत का हक अदा कर दिया, वाह अकबर, तुमने इस्लाम की खातिर अपनी जान को कुर्बान कर दिया, वाह अकबर, जाओ मेरे नाना तुम्हें सैराब करेंगे, मेरे बाबा अली तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं, मेरी अम्मा फातिमा तुम्हारा इंतज़ार कर रही हैं, तुम्हारी मुसीबत अकबर ख़त्म है। लेकिन अकबर ये बताओ कि आखिर तेजे पर क्यों रखे हो, जरा हाथों को तो हटाओ। अली अकबर ने कहा, बाबा एक नहसे की यानी कलेजे में चुभ गई है कि जिससे बड़ा दर्द हो रहा है। इमाम हुसैन ने कहा, अल्लाह अकबर, ये वक्त भी हुसैन को देखना है। ज़मीने करबला पर घुटने के बल हुसैन बैठे, बैठने के बाद अपनी आस्तीन को चढ़ाया, नजफ़ की तरफ करबला से रुख किया, या अली मदद कह के अब जो नहसे की यानी को बाहर निकाला, अली अकबर का जिंदा कलेजा बाहर आ गया, अली अकबर की रूह परवाह गई। अलानातुल्लाहुम्मलमक़तलतुल्हुसैन वअलादी वसाबे बारिला मुहम्मद वाले मुहम्मद का वास्ता, हमारी इस कलील मगर अजीम इबादत को कबूल फरमा। बारिला मुहम्मद वाले मुहम्मद का वास्ता, शियान हैदर कर्रार की जान माल इज़्ज़त आबरू नामूस और ईमान की हिफाजत फरमा। बारिला मुहम्मद वाले मुहम्मद का वास्ता, दौरे हाजिर की वबा से पूरी दुनिया को
रजब की तमाम मुनासिबतों से हम महरूम हो गए, माह शाबान की तमाम ईदों से हम महरूम हो गए, माह मुबारक रमज़ान की तमाम मुनासिबतों से महरूम हो गए। हम उस तरह अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम का गम न मना सके, हमने मौला अली का ताबूत न उठाया। या अल्लाह हमसे तमाम खुशियाँ, हमसे तमाम मुनासिबतें छिन गईं। या अल्लाह हम सब के गुनाहों को बख्श दे, लेकिन या अल्लाह तुझे तेरी रुबूबियत का वास्ता, तुझे तेरी अजमत साहिब अली अकबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वास्ता, तुझे तेरे हुसैन का वास्ता, मुहर्रम से पहले दौरे हाजिर की वबा, ये जो मर्ज COVID-19 है, इसे पूरी तरीके से ख़त्म कर दे, ताकि इमाम हुसैन की आज़ादारी में कोई रुकावट न हो। हम जिस तरह इन्हमाक के साथ, जिस एहतराम के साथ हर साल इमाम हुसैन की आज़ादारी करते थे, उस हवाले से इमाम हुसैन की आज़ादारी करें। या अल्लाह तुझे वास्ता है तेरी रुबूबियत का, तुझे वास्ता है सिद्दीक़ा तैरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का। हमारे कौम के नौजवानों की सलाह फरमा, हमारे कौम के बेरोज़गार भाइयों को बरसर रोज़गार फरमा, जो बरसर रोज़गार उनकी रोज़ी में तरक्की इनायत फरमा। हमारे कौम की बहन जो शादी के लायक हो गई हैं, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह के सदक़े में उन सब के लिए बेहतरीन रिश्ता मुहैया फरमा। या अल्लाह जिस मरहूम के साले सवाब की मजलिस और कबीरा को माफ़ फरमा, उनको जवारे अली अकबर में जगह इनायत फरमा, उनके घर वालों को सब्र जमील इनायत फरमा। या अल्लाह जन्नतुल बकी की तामीर के सबब मुहैया फरमा, हमारे वालदैन का साया हमारे सरों पे बरकरार रख, हम सबको दुनिया और आखरत में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के साथ रख। या अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, तुझे वास्ता है गाजी अब्बास की कटे हुए शानों का, तुझे वास्ता है अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के हक का, तुझे वास्ता है पैगंबर इस्लाम की सदाकत का, तुझे वास्ता है सिद्दीक़ा तहरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ज़हूर में ताजील फरमा, हमें उनके आवान व अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा लन क़तलतल हुसैन व औलादी व साबे। एक दफ़ा सूरह अलहम्द, तीन दफ़ा सूरह इख़लास की तिलावत फरमा कर मरहूम मिर्ज़ा हैदर जौनी इब्ने मिर्ज़ा इस्लामुद्दीन की रूह को और तमाम मरहूमीन की रूह हिसाल फरमाएँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।